दोस्तों ये है मारुति इक्को के फ्रंट शॉकर। देखो जैसे कि हमने खोले हैं। ये गाड़ी है 2000 मतलब 25 मॉडल है। ये नया मॉडल गाड़ी BS6 है ना। अब देखो अगर इसके अंदर दचकों में अगर आवाज़ आए ना तो अपन को पूरा शॉकर या और चीज़ चेंज कराने की जरूरत नहीं है। ये देखो हिलाओ, ये देखो, ये देख लिया। अब इधर वाला दिखाओ, ये देखो। मतलब इसकी जो शॉकर की माउंट है ना ये ऊपर की, देखो सिर्फ ये डलेगी। देखो शॉकर वगैरह ये देखो आप देख सकते हैं, बिल्कुल ये मान लीजिए कंप्लीट है। कोई इसमें से लीकेज नहीं, कोई कुछ नहीं। अगर आपके साथ ऐसा होए कि भाई शॉकर दच के या ख़राब रोड पे बहुत ज़्यादा आगे से आवाज़ आ रही है तो सिंपल सी बात है, ये एक बाटी चेंज करानी। देखो हिलाओ, देखो देखो कितनी ज़्यादा इसमें पिले हो चुकी है। देखो इसमें भी दिखाओ, ये देखो इसमें बिल्कुल भी पिले नहीं रहती है, बहुत टाइट रहती है। अगर इस तरीके से पिले दिख रही है आपको तो सिर्फ ये शॉकर माउंट है ना, ये चेंज करवा दो। गाड़ी में आवाज़ और खटखट की जो आवाज़ है वो ख़त्म हो जाएगी। और जैसे गाड़ी स्पीड में चलते हैं, जब गाड़ी में वाइब्रेट फील होता है ना जब कोई भी रोड पे बफ या एक साइड भागने की प्रॉब्लम, वो भी इससे सॉल्व हो जाएगी। तो ये चीज़ का ध्यान रखो।